दोस्तों, आज हम जानेंगे कैसे पाएं सर्दी जुकाम से झटपट छुटकारा। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है लोटस आयुर्वेद इंडिया में। इस चैनल पर हम आपके लिए लेकर आते हैं आपके स्वास्थ्य से जुड़ी बहुत सारी जानकारी, कुछ आयुर्वेदिक नुस्खे, घरेलू उपाय और कुछ ऐसी जानकारी जो आपको कहीं और नहीं मिलती है। तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल जाएंगे। आजकल मौसम बड़ी ही तेजी के साथ बदल रहा है और इस मौसम में कई लोग सर्दी जुकाम और खांसी के चपेट में आते जा रहे हैं। क्या आप जानते हैं कि दुनिया भर में लोग किसी अन्य बीमारी से नहीं बल्कि सर्दी जुकाम से ज्यादा पीड़ित हैं। बड़े तो बड़े, बच्चे भी सर्दी जुकाम की चपेट में बड़ी आसानी से आ जाते हैं। बच्चों को भी दवाई देना ज्यादा उचित नहीं समझा जाता, इसलिए इन दिए गए प्राकृतिक घरेलू नुस्खों को आजमाएं और सर्दी जुकाम से तुरंत राहत पाएं। पहला, नाखूनों को काटना बंद करें। स्टडी में पाया गया है कि जो लोग अपनी उंगलियों के नाखून काटते हैं उनके शरीर में बैक्टीरिया ट्रांसफर होते हैं। हालांकि जिन लोगों को नाखून काटने की आदत है उन्हें इसे छोड़ने में थोड़ी कठिनाई आ सकती है। बैक्टीरिया हमारे नाक और मुंह के द्वारा अंदर जाता है, इसलिए अगर बीमार नहीं पड़ना है तो नाखून को दांतों से काटना बंद करें। दूसरा, अदरक की चाय। जाहिर है सर्दियों में अदरक की चाय पीने का मजा ही अलग है, लेकिन ज्यादातर लोगों को यह नहीं पता है कि अदरक की चाय पीने से सर्दी के लक्षणों को कम करने में भी मदद मिल सकती है। अदरक में एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो आपके संक्रमित गले से अतिरिक्त तरल पदार्थ को निकालते हैं। इसके अलावा गर्म चाय का आपके गले पर सुखदायक प्रभाव पड़ता है और गले की खराश से राहत मिलती है। तीसरा, नमक वाले पानी से गरारे करें। नमक एक शक्तिशाली एंटी इंफ्लेमेटरी एजेंट है, जिस वजह से यह गले के दर्द को दूर कर सकता है। एक गिलास पानी में आधा चम्मच नमक मिक्स करें और कम से कम 30 सेकंड के लिए धीरे से कुल्ला करें। इसे दिन में 3 से 4 बार दोहराएं और आप अपनी स्थिति में काफी सुधार देखेंगे। चौथा, अच्छी नींद सोइए। एक स्टडी में पाया गया है कि जो लोग 7 घंटे से 9 घंटे की नींद लेते हैं वो जल्दी बीमार नहीं पड़ते। पूरी सेहत को सही रखने के लिए और इन्फेक्शन से दूर रखने के लिए आपको नींद पूरी करनी बहुत जरूरी है। पांचवा, लहसुन। लहसुन को रोगाणुरोधी माना जाता है, इसलिए यह सर्दी और कफ को प्राकृतिक रूप से ठीक करता है। इसे प्रयोग करने के लिए 4 से 5 लहसुन की कलियों को छिलकर थोड़े से घी में भून लें। इसे गर्मा गर्म ही खाएं। आप चाहें तो इसको हल्का सा मसल कर किसी सब्जी या सूप में भी डालकर खा सकते हैं। छठवां, शहद, नींबू और अलसी के बीज। जब आप पानी में अलसी के बीज को उबालेंगे तो आपको एक गाढ़ा पदार्थ मिलेगा जिससे ब्रोंकियल ट्रैंक साफ होता है। शहद और नींबू प्राकृतिक एंटीबायोटिक माने जाते हैं जो कि सूजन को कम करते हैं। इसलिए जब आप अलसी के उबले पानी के साथ नींबू और शहद मिक्स करेंगे तो यह एक प्राकृतिक एंटीबायोटिक बनेगा जो कि कफ और सर्दी को ठीक करेगा। तो ये तो फ्रेंड्स, ऐसे पाएं सर्दी जुकाम से झटपट छुटकारा। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो कृपया लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ सब्सक्राइब करना भी ना भूलें ताकि इसी तरह की जानकारी आपको लगातार मिलती रहे। अगर आपको स्वास्थ्य से संबंधित कोई जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स के द्वारा पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।